अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पे पिजन्स को दाना डाला गया है। और पिजन्स ये पानी में हल हुआ दाना मीन्स के 5 मिनट पानी में जो गंदम है और दूसरा बाजरा है, मक्की है, इसको मिक्स करके इनको डाला गया है। और यहाँ पे ये बड़ा शौक से खाते हैं। गर्मी की जो शिद्दत है वो काफ़ी ज़्यादा है, 52 सेल्सियस पे पहुँच चुका है। ये है हमारा पिजन ब्रीडिंग सेटअप। ब्रीडिंग तो नीचे है, पिजन सेटअप है। यहाँ पे इस साइड के कबूतर हमने निकाल के इनको तो आगे जाके निकाला जा रहा है। और ये देख सकते हैं आपके इस साइड पे जो है वो कटे हुए हैं, पर जो है बंधे हुए कबूतर मौजूद हैं यहाँ पे।